दोस्तों मैंने एक वीडियो डाला था कैटरपिलर का व्हील लोडर का कि उसमें एक प्रॉब्लम है स्टीयरिंग ऑपरेशन में। ये देखो, हाँ ये देखा आपने, ये अब नॉर्मल साउंड आ रहा है इसमें। तो अभी हम लोग उसका ट्रबल शूटिंग करेंगे। सबसे पहले मशीन को पार्क कर दिया। सबसे पहले काम क्या होता है हाइड्रोलिक ट्रबल शूटिंग में कि फ़िल्टर खोलो। ठीक है जी, फ़िल्टर को खोलना है जब भी। ये देखिए कुछ आवाज़ आ रहा है, इसमें हमको मेटल पार्टिकल्स मिले हैं और कुछ पीसेस भी मिले हैं मेटल के। ये देखिए, तो मेरा ऐसा एक्सपीरियंस है कि ये पंप के हैं, स्टीयरिंग पंप के हैं। तो एक बार हाइड्रोलिक टैंक भी देख लेंगे, उसमें भी हमको मेटल पार्टिकल्स मिलने के चांस हैं। ये अंदर स्ट्रेनर है देखिए। ठीक है जी, अभी पार्टिकल्स देखने के लिए थोड़ा नीचे देखेंगे सरफेस में। एक सेकेंड, हाँ ये देखिए, यहाँ पर भी हमको देखिए पार्टिकल्स मिल रहे हैं। तो मेरा